स्टार्ट कर, ऑफ करो, स्टार्ट करो, ऑफ करो, करो स्टार्ट, ऑफ करो और एक बार स्टार्ट करो, ऑफ करो। ये गाड़ी कुछ 1,30,000 किलोमीटर चला हुआ गाड़ी है और इस गाड़ी में जो मेन कंसर्न है कस्टमर का, गाड़ी जब भी स्टार्ट ऑन करते हैं और ऑफ करते हैं तो इन टाइम में एक नीचे से अंडर बॉडी से थोड़ा अजीब सा आवाज़ आ रहा है। अब ये आवाज़ मैं आपको दिखाने की कोशिश किया और गाड़ी में अंदर बैठ के ये आवाज़ कभी कभी आ रहा है, कभी कभी नहीं आ रहा है। मैं एक बार फिर कोशिश करता हूँ कि अंदर केबिन में ये नॉइज़ हो रहा कि नहीं वो दिखाने का। बहुत माइनर सा ये अंदर आ रहा है आवाज़। नीचे में मगर ये आवाज़ बहुत अच्छा से समझ में आ रहा है। बैठो गाड़ी में, ऑफ करो, ऑन करो, ऑफ करो, ऑन करो। तो ये गाड़ी में मेन प्रॉब्लम है। ऐसा प्रॉब्लम में सबसे पहले जो चेक किया जाता है वो है सेंटर माउंटिंग। ये सेंटर माउंटिंग है, इसका पहले टाइट चेक करो, क्योंकि कई बार ये सेंटर माउंटिंग ढीला होने की वजह से भी प्रॉब्लम होता है गाड़ी में। ऐसा ही सेम माउंटिंग टाइट है लेकिन ये माउंटिंग हिल रहा है बहुत। ये दोनों बोल्ट भी चेक कर लो, टाइट बिल्कुल सही है। इधर वाला ठीक है, ठीक है, ठीक है। बट ये जब भी इसको थोड़ा एक बार फिर टाइट करने की कोशिश करो। ये टाइट करने के टाइम पे ये जगह मुझे लग रहा है कि ये थोड़ा बहुत हिल रहा है, तो ये माउंटिंग मुझे खोलने होगा। इस तरह से ये रहता है, बट ये एक्चुअली बोल्ट से लगा हुआ रहता है। तो ये देखिए, ये जो माउंटिंग है इसका रबर कट हो गया, ऐसा रहेगा। ये रबर वाला आइटम जो है ये कट हो गया, जिसके चलते जब भी गाड़ी स्टार्ट कर दे तो ये हिल रहा है अंदर। ये प्रॉब्लम है गाड़ी में। ये माउंटिंग चेंज करने से ये जो नॉइज़ स्टार्टिंग में हो रहा है तो वो नॉइज़ एकदम सॉल्व हो जाएगा। ये कंप्लीट माउंटिंग आएगा, अलग से ये बुश नहीं आता है, कंप्लीट माउंटिंग चेंज होगा।